जोड़ों को घुमाकर पॉप करने पर सुनाई देने वाली आवाज हड्डी के टूटने की नहीं, बल्कि गैस के बुलबुले के फटने की होती है। हमारे जोड़ों में सिनोवियल फ्लूइड होता है, जो हड्डियों को सुरक्षा प्रदान करता है। सिनोवियल फ्लूइड जोड़ों के बीच घर्षण को कम करता है और उन्हें आसानी से घूमने में मदद करता है। जोड़ों को चटकाने पर अचानक दबाव बनता है, जिससे तरल पदार्थ में बुलबुले बनते हैं, और यही आवाज होती है। यह एक मिथक है कि जोड़ों को चटकाने से गठिया होती है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण से इसका कोई ठोस प्रमाण नहीं है। यदि आप दर्द महसूस करते हैं या सूजन होती है, तो निश्चित रूप से डॉक्टर से जांच करवाएं। तो क्रैक करो, लेकिन लिमिट में। लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब फॉर और डेली बॉडी साइंस शॉर्ट्स।